सर, आपका स्वागत है। जी। पहले आपका परिचय हम थोड़ा हमारे किसान भाई को कराना चाहेंगे। जी, मेरा नाम कमलजीत है। मैं हनी बी नेटवर्क का एक कार्यकर्ता हूँ। हनी बी नेटवर्क सृष्टि संस्था है अहमदाबाद, वहाँ से ये पूरे विश्व भर में चलता है। करीबन 70 देशों में इसके कार्यकर्ता फैले हुए हैं। और हनी बी नेटवर्क को प्रोफेसर अनिल गुप्ता हैं, जो भारतीय प्रबंध संस्थान में, उन्होंने शुरू किया था। और इसके शुरू होने की भी कहानी बड़ी, मतलब एक जैसे कोई विचार शुरू में एक दिमाग में आता है, फिर धीरे धीरे वो ग्राउंड पे काम करता है और फिर वो जाके समाज के अंदर जाके वो परिपक्व होके समाज के सामने आता है। हनी बी जो नेटवर्क है, इसमें आप जैसे समझते हैं कि हनी बी मधुमक्खी होती है। इसका मधुमक्खी से जो संबंध वो ये है कि जो कार्यकर्ता हैं हनी बी नेटवर्क के, ये मधुमक्खी की भावना से काम करते हैं। मधुमक्खी की भावना क्या होती है? जब मधुमक्खी फूलों के पास जाती है तो फूलों को शिकायत नहीं होती, और जब मधुमक्खी कहीं पे अपना छत्ता लगाती है तो समाज को भी शिकायत नहीं होती। इसी तरह से जो हनी बी नेटवर्क के कार्यकर्ता हैं, वो जब किसी भी आविष्कारक के पास जाते हैं, वो उसका ज्ञान लेते हैं, उस ज्ञान को दूसरे प्रांतों में जाके बताते हैं। तो बेसिकली वो ज्ञान का संकलन करते हैं, ज्ञान का सम्मान करते हैं, और आविष्कारक की जो पहचान है उसको कभी ख़त्म नहीं होने देते। तो हनी बी नेटवर्क 1989 से काम कर रहा है और बहुत सारे इनोवेशंस, पारंपरिक ज्ञान इन्होंने इसमें इकट्ठा किया है। उसका एक ऑनलाइन डेटाबेस बनाया है, वो डेटाबेस सभी को उपलब्ध है, कोई भी उसको खोल के देख सकता है। तो उससे क्या होता है कि कोई भारत का कोई ज्ञान है, गांव का कोई ज्ञान है, उसके ऊपर यदि वो पब्लिक डोमेन में आ जाता है तो जो दुनिया ये मान लेती है कि यार ये ज्ञान पहले से ही था, इस पर कोई अगर वैज्ञानिक काम करके उसको चुरा नहीं सकता, उस पर पेटेंट हासिल नहीं कर सकता। तो जो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट ऑर्गेनाइजेशन है, जिसको बोलते हैं वाइपो, वो हनी बी नेटवर्क का जो डेटाबेस है उसको अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे वो उसको मतलब एक मान्यता प्राप्त है। एक तो ये काम है हनी बी नेटवर्क का। दूसरा काम ये है कि जो विचार ऐसे हैं जिनमें कुछ कमर्शियल पोटेंशियल है, अगर किसी इनोवेटर ने कोई इनोवेशन की, उसके अंदर कुछ व्यापारिक क्षमता है, तो उसको परख के कोशिश की जाती है कि उसका जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है, जो पेटेंट है, वो उस आविष्कारक के नाम में हो जाए। यदि उस आविष्कार में कुछ सुधार करने की आवश्यकता है तो वो सुधार भी हो जाए। और फिर यदि उसको लाइसेंस करना है उसकी टेक्नोलॉजी को, उसकी रॉयल्टी भी मिल सकती है इनोवेटर को, यदि कोई कंपनी चाहे कि उस उत्पाद का प्रयोग कर ले। यदि इनोवेटर ये चाहे कि नहीं, मैं तो खुद ही इसका मतलब बिजनेस करूँगा, तो वो उसके लिए भी हनी बी नेटवर्क ने एक व्यवस्था बनाई है कि उसको माइक्रो वेंचर इनोवेशन फंड दिया जाए, जिससे जो आविष्कारक है वो अपने विचार को प्रयोग में ला के देख सके। तो बहुत सारे आविष्कारक हैं जो आज सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बन गए हैं। मैं आपको हरियाणा का एग्जांपल बताऊं तो धर्मवीर कंबोज हैं, जिन्होंने मल्टीपर्पज़ फूड प्रोसेसिंग मशीन बनाई है। एक ही मशीन से आप 90 प्रकार के फूड जो प्रोडक्ट्स को प्रोसेस कर सकते हैं, और 50,000 रुपये में ये मशीन मिल जाती है किसान को। और इस मशीन को वो दुनिया भर में उन्होंने भेजा है। और इस विचार को भी हनी बी नेटवर्क ने एक बहुत अर्ली स्टेज में स्काउट किया, फिर उसमें नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन, नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन, ये तमाम संस्थाओं के साथ मिलके उसके जो डिज़ाइन को सुधार किया, फिर उसको माइक्रो वेंचर इनोवेशन फंड के थ्रू उसको पैसा दिया। तो आज वो जो इनोवेटर है वो अपने विचार को पूरी दुनिया के सामने रखने में सक्षम है कि मेरे मन में एक विचार आया था, देखो आज मैंने उससे एक रोज़गार बना लिया, और उस रोज़गार से बहुत सारे लोगों को रोज़गार मिल रहा है। इसी तरह एक और इनोवेटर हैं ईश्वर सिंह कुंडू। उनके मन में भी एक विचार आया था और उन्होंने एक ऐसी नेचुरल आयुर्वेदिक इनपुट बनाई जो पानी में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को बढ़ा देती है, पानी पेनिट्रेशन खेत में जो नहीं होता उसको बढ़ा देती है, नाइट्रोजन जो रिलीज़ है उसको स्लो कर देती है, न्यूट्रिएंट जो अवेलेबिलिटी है उसको बढ़ा देती है। तो इस प्रकार की जो आयुर्वेदिक जो जड़ी बूटियाँ हैं, आज आप देखो खेतीबाड़ी में सभी चीज़ें केमिकल के तौर पे आती हैं, वो सब कहीं ना कहीं बाहर दूसरे देशों से आती हैं। तो हमारे देश में जो खेती है उससे पैसा बाहर जाता है। लेकिन यदि ईश्वर सिंह कुंडू जी की इनोवेशन को देखें तो उससे क्या होता है कि जो भी जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल में आ रही हैं, वो सारी जड़ी बूटियाँ जो होती हैं वो किसान के खेतों पे उगती हैं, या कोई उनको इकट्ठा करते हैं, जो चरवाहे हैं, भेड़ बकरी चराते हैं, वो उनको इकट्ठा करते हैं। तो वो उससे क्या होता है कि जो वो पैसा है वो आम गरीब आदमी तक जाता है, यदि उस इनोवेशन का प्रयोग होता है। तो इस तरह से हनी बी नेटवर्क अपना बहुत सारा काम कर रहा है।
ठीक है। तो सर अगर कोई इनोवेटर है, अगर वो हनी बी नेटवर्क से जुड़ना चाहे तो वो कैसे जुड़ सकता है? कि अपनी आविष्कार को, आइडिया को लिख के भेजे ऑनलाइन, आजकल तो सब वेबसाइट वगैरह सब अवेलेबल हैं, तो उस विचार के ऊपर फिर आगे टीम काम करना शुरू कर देती है।